दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मिस्टर गेमर चैनल को और दबाइए बेल के आइकन को लेटेस्ट गेमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सौरव और आप देख रहे हैं मिस्टर गेमर चैनल। तो दोस्तों आज के दिन में आपको टीवी का रिमोट MI4 मोबाइल को कैसे बना सकते हैं, टीवी का रिमोट, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि जिन्होंने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों जिन्होंने हमारे वीडियो को पूरा नहीं देखा तो भाई आप हमारी वीडियो को पूरा देख लीजिए। दोस्तों आप तभी समझ पाएंगे कि मोबाइल को रिमोट कैसे बनाएं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। तो मैं आपको दोस्तों दिखा देता हूँ कि जैसे मेरे पास यहाँ पे फ़ोन है MI4। तो देखिए दोस्तों MI4 मेरे पास मोबाइल है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोस्तों MI4 में यहाँ पे MI रिमोट का ऐप मिल जाता है। आपको दोस्तों इस पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आपके सामने दोस्तों इस तरह का खुल जाएगा MI रिमोट। आपको दोस्तों ऊपर प्लस के निशान पे आपको क्लिक कर देना। जैसे दोस्तों आपके घर में AC फैन बॉक्स कुछ भी लगा हुआ है, जैसे दोस्तों हमारे घर में लगा है सेट बॉक्स। मैं दोस्तों सेट बॉक्स पे क्लिक कर देता हूँ। और दोस्तों लग रहा है फास्ट वे का, तो भाई यहाँ पे फास्ट वे नहीं है क्योंकि दोस्तों मैं इसे पहले से पेड कर चुका हूँ। तो आपके सामने दोस्तों अगर आप उस पर क्लिक करते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर बाहर ही मिल जाता है। तो आपको दोस्तों उस पर सिंपली क्लिक कर देना। और दोस्तों यहाँ पर देखिए जो ऊपर दिया हुआ आपको रिमोट कनेक्टिंग, तो आपको दोस्तों क्या करना, जैसे दोस्तों बिल्कुल आपको सेट बॉक्स के सामने रखना है। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि अब मैं वॉल्यूम बढ़ाने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने जैसे वॉल्यूम बढ़ा दिया है। तो आप दोस्तों यहाँ से कोई भी चैनल को चेंज कर सकते हैं। तो अगर आप दोस्तों पीछे आगे करना चाहते हैं तो इससे हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों जिन्होंने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो भाई लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद और वंदे मातरम।